की जय। श्री नीली माधव भगवान की जय। श्री अक्षय भगवान की जय। श्री हनुमान जी महाराज की जय। श्री गणपति दानंद भगवान की जय। जय श्री सीताराम। बंसी विभूषित करा नवनीर दाभा पीताम्बराधरुणिं वफलादरोष्ठा कृष्ण पदेय पदकं कज पंजरान्ते अद्वैतो विशतुमा नसराज हंस प्राण प्रयाण समये कफवात पित्तै कंठावरोधन विदो स्मरणं कुतस्ते योऽन्तः प्रविश्य मम वाचिमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिल सत्तिधर स्वधाम्ना अन्यास्य हस्तचरण श्रवणत्वगादे प्राणान् नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यं। नौमि ते प्रभुसे तदिदम्बराय गुञ्जावतं सवर्गे झलसम्मुखाय वन्यस्त्रजे कवलवेत्र विषाणवेणु लक्ष्मश्री मृदुपते पशुपाङ्गजाय भूतेर्महद्भिरेमां पुरो विभु निर्माय सेते यदि मोष पुरुषः धूमते गुणान् षोडश षोडशात्मकः सोलंक श्रेष्ठे भगवान् भजांसि मे। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यास ततो जयमुदीरये। भक्ति भक्त भगवंत गुरु अरु चतुर नाम बपुए इनके भगवंदने किए सनासत वेद आए। जय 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 राधा रमण जय जय नवल किशोर जय गोपी चित चोर प्रभु जय जय माखन चोर। राधे मेरी स्वामिनी और मेरा राधे को दास जन्म जन्म मोहि दीजियो श्री वृंदावन
को पास। वृंदावन समवन नहीं, और नंदगाम समगाम। बंसी बट समवट नहीं, और कृष्ण नाम समनाम। परात्पर अखिलेश्वर अकारण करुणा वरुणालय, अकारण करुणा वरुणालय, भक्तवांछाकल्पतरु तडिद्दिक विनिंदिक पीतांबरधारी बालकृष्ण गोपाल की अहेतुकीय श्री मनोकंबा से, पराम्बा जगज्जननी मातुम्बा की महती कृपा से, आपके पवित्र पावन जनपद प्रयागराज स्थित पंखुरी गार्डन के इस पवित्र पावन प्रांगण में उपस्थित होकर के श्रीमद्भागवत सप्ताह यानी का आज द्वितीय दिवस सायंकालीन वेला। इस कार्यक्रम के मुख्य सूत्रधार परीक्षित की भूमिका निभाने वाले श्री महाराज विधीन जायसवाल जी एवं उनकी धर्मपत्नी श्रीमती श्री लालमणि जायसवाल जी एवं उनके उत्तराधिकारी श्री मनोज कुमार जायसवाल जी एवं उनकी धर्मपत्नी श्रीमती श्री निशा जायसवाल जी एवं उनके छोटे अनुज श्री संजीव कुमार जायसवाल जी एवं उनकी धर्मपत्नी श्रीमती श्री रीता जायसवाल जी एवं उनके सबसे छोटे पुत्र श्री प्रिंस कुमार जायसवाल जी एवं उनकी धर्मपत्नी श्रीमती श्री नेहा जायसवाल जी एवं उनकी समस्त परिवार के स्वजन परिजन बेटियां, उनके समस्त प्रिय मित्र बंधु बांधव, उनकी समस्त अतिथि और ये हमारे जायसवाल परिवार के पूर्वजों के श्रेष्ठ शुभ आशीर्वाद से जो आज ऐसा सहयोग प्राप्त हुआ है, बहुत बड़ी ठाकुर जी की अनुकंपा। कल के पूर्व चरित्र में हम लोग श्री देवर्षि बाबा नारद भक्ति देवी की मुलाकात हुई और देवर्षि बाबा नारद स्वयं यजमान बन करके मां गंगा के द्वार पर सनकादिक ऋषियों के द्वारा श्रीमद्भागवत कथा श्रवण करने के लिए बैठे और अपने समस्त स्वजन परिजनों को आमंत्रित किया। इन प्रसंगों तक को कल हम सबने श्रवण किया। आज इसी कड़ी में मेला में प्रवेश करने से पूर्व 2 बार ठाकुर जी के नामों का स्मरण, फिर जैसे ठाकुर जी की कृपा उस प्रकार से हम लोग प्रभु के सुंदर मांगलिक लीलाओं में प्रवेश करेंगे। 2 बार प्रभु के नामों का स्मरण। मुझे क्या काम दुनिया से, मेरा श्री कृष्ण प्यारा है। मुझे क्या काम दुनिया से, मेरा कृष्ण प्यारा है। हमें क्या काम दुनिया से, मेरा श्री कृष्ण प्यारा है। मुझे क्या काम दुनिया से, मेरा श्री कृष्ण प्यारा है। यशोदा नंद का लाला, मेरी आँखों का तारा है। यशोदा नंद का लाला, मेरी आँखों का तारा है। यशोदा नंद का लाला, मेरी आँखों का तारा है। यशोदा नंद का लाला, मेरी आँखों का तारा
क्या काम दुनिया से मेरा से कृष्ण प्यारा है। हमें क्या काम दुनिया से हमें से कृष्ण प्यारा है। तुम्हें ब्रह्मा तुम्हें विष्णु हमें तेरा सहारा है। तुम्हें गंगा तुम्हें विष्णु हमें तेरा सहारा है। तुम्हें गंगा तुम्हें यमुना तुम्हें सरयू के धारा हो। तुम्हें गंगा तुम्हें यमुना तुम्हें विष्णु की धारा हो। तुम्हें इस देश के मालिक हमें तुझ पर भरोसा है। तुम्हें इस देश के मालिक हमें तुम पर भरोसा है। हमें क्या काम दुनिया से मेरा से कृष्ण प्यारा है। हमें क्या काम दुनिया से हमें श्री कृष्ण प्यारा है। काम दुनिया से मेरा से कृष्ण प्यारा है। हमें यशोदा नंद का लाला मेरी आँखों का तारा है। यशोदा नंद का लाला मेरी आँखों का तारा है। हमें क्या काम दुनिया से मेरा से कृष्ण प्यारा है। हमें क्या काम दुनिया से हमें श्री कृष्ण प्यारा है। हमें श्री कृष्ण प्यारा है। हमें श्री कृष्ण प्यारा है। बोली बाल कृष्ण लाल की जय हो। कल हम सब लोग देवर्षि बाबा नारद श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ किया। देवर्षि बाबा नारद अचेत अवस्था में पड़े हैं। देवर्षि बाबा नारद ने ये संकल्प किया, भक्ति माँ जब तक मैं आपके पुत्रों के बंधुत्व को दूर नहीं करूंगा तो मैं हरि का दास नहीं कहलाऊंगा। और उसी के निमित्त ये कथा शुभारंभ किया। कहाँ पे? गंगा द्वार समीप तुम तट मानंद माने कम। माँ गंगा के द्वार पर। और आज जैसे भक्ति के पुत्र के निमित्त श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ किया, अब तो भक्ति के पुत्र ज्ञान वैराग्य जो अचेत अवस्था में पड़े थे, बेहोश अवस्था में उठ के खड़े हुए और चल पड़े। कहाँ की ओर? जहाँ पे श्रीमद् भागवत कथा देवर्षि बाबा नारद अपने सभी लोगों के संग बैठ करके कथा श्रवण कर रहे थे। जैसे देखा भक्ति उनके पुत्र ज्ञान वैराग्य और
उस सभा मध्य में पहुंचते हैं। सभी लोगों ने देखा और देखते ही जय जयकार करने लगे। जय शब्द, नमः शब्द, शंख शब्द, तथैव च चूडालाजा प्रशोनाना नैपेक्षास महान भूत। जैसे भक्ति अपने पुत्रों को लेकर के उस सभा मध्य में प्रविष्ट हुई, सारे लोग खड़े होकर के उनका जय जयकार अभिनंदन करने लगे, स्वागत करने लगे। जैसे हमारे द्वार पर कोई हमारा विशिष्ट अतिथि आ जाए तो उसको देख के हमें बड़ी प्रसन्नता हो, आपकी जय जयकार हो, आपका अभिनंदन हो, स्वागत हो, आप आए हमारे यहाँ। जैसे भक्ति के पुत्र ज्ञान वैराग्य के सहित उस सभा में आगमन हुआ, सारे ऋषि उठ के खड़े हुए और उनका जय जयकार अभिनंदन स्वागत करते हुए और कह दिया, धन्य है सदा सेव्या, सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा। एक कथा कैसी है? सदा सेव्या, सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा। यस्या श्रवण मात्रेण हरिश्चित्तं समाश्रये। ये भागवत की कथा कैसी है? आप सोचो कि नहीं बस एक बार सुन लेने से, आपको एक बार पत्रिका मिली, हमारे बाबूजी ने आपको पत्रिका दिया, अभी आप कथा सुनने आए नहीं, इस कथा की महत्वता देखिए। जैसे आपके मन में ये भाव उठा, आज कार्ड मिला, पत्रिका मिली, चलो कथा सुनने चलना, उसी समय आपके हृदय में परमात्मा की झांकी रमण करने लगती, विहार करने लगती है। और यस्या श्रवण मात्रेण हरिश्चित्तं समाश्रये। उसी समय हमारे चित्त में भगवान श्री हरि नारायण की झांकी क्या करती है? किलोल करती, रमण करती, विहार करती है। ये भागवत की महत्वता। अच्छा महाराज, और क्या लाभ? दूसरी बात सुनो, इस श्रीमद् भागवत की कथा जो इस कलिकाल में श्रवण करता है, कराता है या उसकी व्यवस्था बनाता है, उसके लिए एक कितना फल देती है? अश्वमेध सहस्राणि वाजपेय शतानि च सुखशास्त्र कथायास फलेन समतान्यये। अश्वमेध सहस्राणि वाजपेय शतानि च। अश्वमेध यज्ञ, वाजपेयी यज्ञ करने का फल जो सतयुग द्वापर त्रेता में हमें मिलता था, वो फल हमें इस कलिकाल में किसमें मिलता है? अब अश्वमेध यज्ञ तो कोई कर नहीं पाता। अश्वमेध यज्ञ, वाजपेयी यज्ञ करने में कितना बल है, कितने धन और कितनी व्यवस्था, और वो भी कब होती थी? सतयुग द्वापर त्रेता में। जो सतयुग द्वापर त्रेता में अश्वमेध यज्ञ करने का फल उस समय प्राप्त होता था, वो इस कलिकाल में अश्वमेध सहस्राणि वाजपेय शतानि च श्रीमद् भागवतीयात सुखशास्त्र कथा। उस कथा का फल
उस यज्ञ का फल इस कलि काल में जो एक बार श्रीमद् भागवत कथा श्रवण करता है, श्रवण कराता है, उसका फल उस परिवार को मिलता है। अच्छा महाराज, ये अश्वमेध यज्ञ वाजपेयी यज्ञ का फल हो गया। और भी कोई इसकी लाभ, इसकी बात है क्या? हम लोग बिना लाभ के कोई कार्य नहीं करते हैं, ये हमारा स्वभाव है। हमें जब कोई लाभ मिलता है तभी हम उस कार्य की तरफ आगे बढ़ते हैं। कहा महाराज ठीक है, ये तो मान लीजिए अश्वमेध यज्ञ वाजपेयी यज्ञ का फल हो गया, और भी कुछ इसमें हमें फल मिलेगा क्या? तो दूसरा कहा कि कथा होती है, वो जगह कैसी, उस जगह की भी बड़ी महत्वता होती है, उस जगह की भी बड़ी बात कही। क्या? नए गंगा ने गया काशी, पुष्करम न प्रयागकम। गंगा, गया, काशी, पुष्कर, प्रयाग, ये पांचों तीर्थ उस जगह समाधिस्थ हो जाते हैं, पहुंच जाते हैं। कौन कौन? गंगा, गया, काशी, पुष्कर, प्रयाग, ये सारे तीर्थ अपने आप उस जगह आ जाते हैं जहां पे श्रीमद् भागवत की कथा होती है। अच्छा महाराज, वो जगह भी तीर्थ के समान। अच्छा ठीक है, जगह तीर्थ हो गई। और तीसरी बात और बताइए, मान लीजिए जैसे किसी का परिवार इतना बिगड़ा हुआ हो, कैसे? फिर कहा तीसरी बात को बड़े ध्यान से सुनिए। आजन्म मात्रमप्ये न सठेन किंचित् चित्तं विधाय सुख शास्त्र कथान पीता। और क्या कहा? आजन्म मात्रमप्ये न सठेन किंचित् चित्तं विधाय सुख शास्त्र कथान पीता। चांडालवत्वखरवद्भवतेन नीता मिथ्या स्वजन्म जननी जन दुख भाज। जिसका जीवन कैसा हो? चांडालवत्वखरवद्भवतेन नीता। चांडाल का जीवन तो समझते हैं ना, जिसका कार्य चांडाल के समान हो, और फिर वो एक बार आजन्म मात्रमप्येन सठेन किंचित्, चांडाल हो, सठ हो, मूर्ख हो, एक बार उसके मन में क्या? चित्तं विधाय सुख शास्त्र कथान पीता। ऐसा चांडाल से चांडाल कर्म करने वाला, और जो अपने माँ जननी के उदर से जन्म लिया हो, मिथ्या स्वजन्म जननी जन दुख भाज। अपने माँ जननी के गर्भ से जन्म ले करके क्या किया हो? प्रसव पीड़ा पहुंचाया हो। ऐसा व्यक्ति अगर एक बार भागवत का आश्रय ले लेता है, उसके भी जीवन में ये भागवत की कथा मंगल करुणा कृपा करती है। चांडाल हो, सठ हो, अच्छा महाराज, और फिर जो अपने माँ जननी के उदर से जन्म लेकर के पीड़ा पहुंचाया हो। और फिर दूसरी बात फिर कहा क्या? जीवच्छवो नगदितुम सतु पाप कर्मा। ये मनुष्य की आकृति, मनुष्य का शरीर पाया और दिन रात पाप कर्म में लगा हुआ, पाप कर रहा है। पाप कर्म का मतलब अपने हाथों से किसी जीव की हत्या करता हो, कुकर्म करता हो, निंदित कार्य करता हो, अनेक अनेक प्रकार का ऐसा व्यक्ति। और सुनिए, धिक्तं नरं पशुसुवं भुविभार रूपं। नर की आकृति पाया है और कार्य कैसा करता है? पशु के समान। धिक्तं नरं पशुसुवं भुविभार रूपं। ऐसा व्यक्ति जो नर की आकृति पा करके कार्य
क्या करता है, पशु के समान करता है। नर की आकृति, नर के पास तो सींग नहीं है, पूंछ नहीं है, और पशु के पास सींग और पूंछ है, पर ये मनुष्य आकृति तो मनुष्य की पाया है, पर कार्य पशु के समान करता है। ऐसे पशुवत कर्म करने वाले जीव का भी ये कल्याण कौन करती है? धिक्तम नरम पशु सुमम भुवि भार रूपम। इस पृथ्वी पर वो क्या बना बैठा है? भार बना, बोझिल किया है किसको? इस पृथ्वी को, अपने कुकर्म कर्मों से। ऐसे लोग अगर एक बार मयबम विदम तिदिवदे बसमाज मुख्या, एक बार अगर ये भूल से भागवत के चरणाश्रय में पहुंच गए, ऐसे लोगों का भी ये भागवत मंगल कल्याण कर देती है। अच्छा महाराज, कोई प्रमाण है क्या? कहा महाराज प्रमाण दे रहे हैं। ऐसा नहीं कहा कि कह दिया बस हो गया, गर्जना करके। क्या? योगा गर्जति सप्ताहो ध्याना ध्यानांच गर्जति किम्ब्रो में गर्जनम तस्य रे रे गर्जति गर्जितः। बार बार गर्जना करती है। एक बार ऐसा व्यक्ति भागवत का आश्रय ले ले, उसके जीवन में मंगल ही मंगल करते हैं। ये भागवत की कथा। योगा गर्जत सप्ताह, जैसे हम लोग कोई कार्य करते हैं और बड़े जोर से आवाज लगा के ये कार्य मैं करता हूँ और इसका प्रमाण मेरे पास कि ठीक करता हूँ, अच्छा करता हूँ, कोई भी कार्य। इसी प्रकार से ये भागवत बार बार गर्जना करते हुए कह रही है, ऐसा व्यक्ति एक बार भी हमारे शरण में आ तो जाए, उसके जीवन में मंगल न किया तो फिर। कहा अच्छा महाराज, इतनी बड़ी श्रेष्ठता। और फिर कहा महाराज, बहुत सुंदर एक उदाहरण दिया। किसका? एक बड़े श्रेष्ठ ब्राह्मण हैं और उनका नाम क्या है और उनका कार्य कैसा है, उनका भी उदाहरण दिया। और इस मानव के तन पाने के बाद व्यक्ति क्या क्या नहीं करता है, इसको सुनिए। हे मानवा पापितस्तु सर्वदा सदा दुराचारता विमार्गदा क्रोधाग्निदग्धा कुटिलस्य कामिनः सप्ताह यज्ञेन कलो पुनन्ति ते। क्या कहा? ये मानव का तन पाया, हे मानवा पापकृतस्तु सर्वदा। मानव का तन पाने के बाद व्यक्ति पाप कर्मों में लिप्त रहता है। क्या क्या पाप करता है? सदा दुराचारता विमार्गदा, दुराचार कर्म। कहा महाराज दुराचार क्या होता है? हम तो ऐसा कोई कार्य करते नहीं। हम जब प्रातः काल उठते हैं ना, प्रातः काल उठने से लेके सायंकाल सोने तक हमसे कुछ न कुछ पाप बन जाता है। कहा महाराज, हम जान करके तो कुछ ऐसा, कभी मेरे पैर के नीचे कोई जीव जंतु के प्राण छूट गए, कभी हम किसी को वाणी से कुछ बोल गए, कभी हमारी निगाहें किसी के प्रति गलत हो गई। ये मानवा पाप कृतस्तु सर्वदा, ये जो मानव का तन पाया इससे कुछ न कुछ पाप बनता है। कैसा? क्रोधाग्निदग्धा कुटिलश्च कामिनः, क्रोधी कुटिल कामी, ऐसे लोग भी एक बार भागवत के चरणाश्रय में पहुंच जाए। और ऐसा कौन व्यक्ति होगा? मानव का तन पाए और भला वो क्रोधी न हो, वो कामी न हो, वो कुटिल न हो, ऐसे लोग। अच्छा महाराज, और फिर कौन? क्रूरा पिशाचा इव निर्दयिश्चयः, क्रूर पिशाच निर्दयी, ब्रह्मस्वपुष्टा व्यभिचारकार्यः, ब्रह्मस्वपुष्टा ब्रह्मत्यारा और व्यभिचारी कार्य करने वाला, व्यभिचार का कार्य करने वाला, और
क्रूरा पिशाचा इव निर्दयिश्चये। क्रूर हो, पिशाच हो, निर्दयी हो, ऐसे लोग भी अगर सप्ताह यज्ञ निकलो पुनन्ति ते, एक बार सप्ताह यज्ञ में जो अपनी सहभागिता निभावे, सप्ताह के कार्यों में एक बार अपनी उपस्थिति दर्ज करा दे, ये भागवत की कथा ऐसे लोगों के जीवन में मंगल प्रदान करती है। अब उदाहरण किसका दिया? कहा महाराज एक बड़े श्रेष्ठ ब्राह्मण हैं, उनका नाम क्या है और करते क्या हैं, रहते कहाँ हैं, उनके लिए बताया। यस्या श्रवण मात्रेण पापहानि प्रजायते, तुंगभद्रा तटे पूर्वं मृत्याय व्यात्तमम्। तुंगभद्रा नदी के तट पर एक बड़े श्रेष्ठ ब्राह्मण रहते हैं, नाम क्या है? यत्र वर्णा स्वधर्मेण सत्करा तत्परायतः। तुंगभद्रा नदी के तट पर श्रेष्ठ ब्राह्मण रहते हैं और वर्णाश्रम धर्म का सुंदर पालन करते हैं। और नाम क्या है? आत्मदेव पुरे तस्मिन् सर्ववेद विशारद। ये ब्राह्मण का नाम इनका क्या है? आत्मदेव पुरे तस्मिन् सर्ववेद विशारद। सुंदर वेद के विशारद हैं और इनका नाम आत्मदेव है। जिसके आत्मा में देवत्व का वास हो उसे हम आत्मदेव कहते हैं। और ये ब्राह्मण सुंदर तुंगभद्रा नदी के तट पे निवास करते हैं और ये इतना श्रेष्ठ सुंदर वर्णाश्रम धर्म का पालन करते। वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हुए और क्या करते? सभी वेदों के विशारद हैं। ज्ञाता नहीं, ज्ञाता अलग है, विशारद अलग है। जैसे कोई छोटा व्यापारी, कोई बहुत बड़ा व्यापारी, ये ज्ञाता नहीं है, ये वेदों के विशारद हैं। ज्ञानों में भी ज्ञानियों में अग्रगण्य है, सर्वश्रेष्ठ है। ये ब्राह्मण कौन? आत्मदेव जी। लेकिन समस्या क्या है? इनके पास वेदों के विशारद हैं, पांडित्य कर्म से लिप्त रहते हैं, सुंदर भगवान का यजन पूजन पाठ सत्कर्म करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी विडंबना क्या है? इनके घर में धन की भी कमी नहीं है। धनार्धम धर्म मार्गेण ताभ्यानीति तथापि च। धन की भी कमी नहीं, बहुत अकूत धन है, संपदा धन दौलत की भी कमी नहीं है। पर समस्या क्या है? कमी किस वस्तु की है? कमी सुनिए। न पुत्रो नापि पुत्री वा स्वातिश्चतुरो भीषम। इनके पास न पुत्री है और न पुत्र है। और ये ब्राह्मण जहां बैठते वो भूमि भी अपवित्र हो जाती। किसके कारण? बस कोई संतान न रहने के कारण। घर में बहुत अकूत संपदा हो पर अगर आपके पास कोई संतान न हो, उस व्यक्ति का मुखड़ा देखना दोष माना गया, पाप माना गया। ये शास्त्र कह रहा है। ब्राह्मण आत्मदेव सुंदर शास्त्रों के ज्ञाता हैं, वेदों के विशारद हैं। लेकिन समस्या क्या है? इनके घर पे इनके पास न कोई पुत्र है न पुत्री है। आज ब्राह्मण किसी राजा के घर भ्रमण करने घूमने गए और संयोगवश ब्राह्मण उस घर में पहुंचे, राजा के पास बैठे और वार्ताएं की। वापस जब उनके घर से वापस चले तो राजा ने किया क्या? राजा ने जिस भूमि पर, जिस स्थान पे ब्राह्मण बैठे थे, उस जगह की धुलाई सफाई करवा रहे थे।
ब्राह्मण को याद आया हमारी कोई वस्तु उस जगह पे छूट गई, राजा के घर चलो हम लेके आते हैं। ब्राह्मण दोबारा वापस गए तो देखे उस जगह की सफाई चल रही है। सेवकों से नौकरों से पूछा भैया क्या बात है, अभी तो ये जगह बड़ी सुंदर स्वच्छ है। अब नौकरों को पता नहीं, नौकरों ने कहा कोई ब्राह्मण आए थे और उनके पास कोई संतान नहीं है, उनके बैठने से ये भूमि अपवित्र हो चुकी है, इसलिए इस भूमि की हम धुलाई करके गंगा जल डाल के पवित्र कर रहा है। ये बात तो आत्मदेव की ही थी। उन्होंने कहा अरे मैं इतना श्रेष्ठ ब्राह्मण, वो भी संतानहीन होने के कारण, मेरे कारण ये भूमि अपवित्र, और लोग मुझे देखते हैं तो अपना मुखड़ा भी मोड़ लेते हैं, मुझे देखना दोष कहा गया। ब्राह्मण बड़े मन में उनकी ग्लानि, एक दास तुझो दुखा गृह तत्वागमन गतः। आज ब्राह्मण के मन में बड़ा दुख हुआ और क्या किया, अपने घर का परित्याग कर दिया। अगर इस घर में रहूंगा, बाहर निकलूंगा, लोग मुझे देखेंगे, कहेंगे इसका मुखड़ा देखना दोष है, पाप है। अब इस गांव, इस घर में रहना नहीं। क्या किया, एक दास तुझो दुखा ब्राह्मणम दुजोगता। वन की ओर, जंगल की ओर चले और जंगल की ओर गए तो वहां क्या किया, अब जंगल में एकांत में बैठ गए, न तो जल पीना न भोजन करना, अब तो प्राण का परित्याग कर देना, अब प्राण को ही समाप्त कर देना, जीवन को समाप्त कर देना। और जैसे जीवन को समाप्त कर देना, ये मन में संकल्प किया। क्या करते, ऐसा मन में विचार करके बैठे थे, तब तक एक सन्यासी का आगमन हो गया। और जैसे सन्यासी को देखा, सन्यासी ने पूछ लिया, अरे ब्राह्मण देवता क्या बात है, आप बड़े दुखी मन से बैठे हो, कुछ कारण है क्या? सन्यासी ने पूछ लिया, अरे ब्राह्मण देवता, आपके मन की जो पीड़ा है उसको बताओ ना। सन्यासी को देख करके, वदं तम अस्सरं मह्यं दुःखस्य कारणम्। अरे ब्राह्मण, तुम्हारे दुख का कारण क्या है, उसको बताओ। ब्राह्मण कहा, महाराज आप तो सन्यासी हो, महात्मा हो, आपको सब कुछ पता है, और आप कहते हो कि अपने दुख का कारण बताओ। महाराज, मेरे दुख का वह कारण है कि मेरे घर में कोई संतान नहीं है, कोई बालक नहीं है, न पुत्रो ना पिपुत्री वा, न तो मेरे घर में पुत्री न पुत्र कोई नहीं है। मैं इतना बड़ा पाप का भागीदार हूँ कि मेरा मुखड़ा भी देखना दोष है। ये बात सुनते ही सन्यासी ने कहा, अरे ब्राह्मण देवता, आपकी जो मस्तिष्क रेखा है ना, ये बताती है एक जन्म नहीं 7 जन्मों तक आपको संतान का सुख नहीं। कहा 7 जन्मों तक? हाँ भैया। अच्छा, 7 जन्मों तक कोई संतान सुख नहीं? लेकिन ब्राह्मण ने सन्यासी के चरणों को पकड़ा और कह दिया, कहा महाराज, सन्यासी तो चाहे महात्मा चाहे तो बिगड़ी हुई रेखा को भी बदल सकता है, ये कार्य तो महात्मा का है, ये मैं जानता हूँ, अगर आप कृपा करो तो सब कुछ संभव होगा। ऐसा कह दिया, और अगर आप ऐसा नहीं करते तो मैं आपके चरणों को पकड़ के कहता हूँ, सौगंध खा के, कि मैं अपना प्राण त्याग दूंगा आपके सामने, पर घर वापस नहीं जाऊंगा। ऐसा मन में विचार किया। सन्यासी ने कहा ठीक है। एक फल उठाया और ले जाकर के कहा, लो इस फल को ले जाकर के उस अपनी पत्नी ब्राह्मणी को खिला देना। और जैसे ये बात कहा, ये फल ले जाकर के ब्राह्मणी को खिला देना। लेकर के गए और ब्राह्मणी को कहा, ब्राह्मणी ये देखो
मैं सुंदर ये फल लाया हूँ, इसको तुम खाओगी, श्रेष्ठ सुंदर संतान उत्पत्ति होगी। ब्राह्मणी ने उस फल को लिया और सोचने लगी कि अगर इस फल को खाऊंगी गर्भवती हूँ। नाना प्रकार की बात को सोचने लगी और सोचते हुए मन में बड़ी बड़ी बातें उसके आने लगी कि लालने पालने दुखम प्रसूताया वर्तते बंध्या वा विधवा नारी सुखिनो चेति में मति। या तो वो नारी श्रेष्ठ है जो बंध्या हो या तो विधवा हो, वही नारी श्रेष्ठ है। क्यों? लालने पालने दुखम प्रसूताया वर्तते। लालन पालन में और प्रसूतावस्था में बड़ी वेदना होती है, इसलिए मुझे संतान की आवश्यकता नहीं है। ये ब्राह्मणी सोच रही है। ऐसा मन में विचार किया, तब तक एक बगल की बहन आ गई और उसने आकर के कहा, अरे एकदा भगिनी तस्या तद्गृहम चेतमागतम। एक पड़ोस की बहन आई और उसने पूछा, अरे बहन क्या बात है, बड़ी दुखी हूँ। बहन ने कहा, भैया मेरे दुख का यह कारण है, ये फल खाऊंगी गर्भवती होगी और मैं ये नहीं चाहती। लाल की जय हो, गोविंद गाओ, गोपाल गाओ, गोपाल गाओ, गोविंद गाओ, गोविंद गाओ, गोपाल गाओ, गोपाल गाओ,
भगवान की जय। इस तरह से भक्ति देवी के इधर महाराज आत्मदेव जी अपनी पत्नी धुंधली को उस फल को लाके दिया और पड़ोस की बहन ने कहा, अगर इस फल को आप नहीं खाओगे, आप एक काम करो, इस फल को गाय को खिला दो। आपके घर में बंधी जो गाय है और जो हमारी होने वाली संतान है, मैं उसे आपको दे दूंगी, उसके बदले आप कुछ हमें धन दे देना, बस दोनों की बात बन जाएगी। कहा ठीक है। इस प्रकार की बात हुई। जैसे इस बात को सुना, आत्मदेव की ब्राह्मणी उस फल को उठाया, गाय को खिलाया और दूसरा जैसे कुछ समय व्यतीत हुआ, उस पड़ोसी बहन ने क्या किया, जो उसकी हुई संतान थी उसको ला करके ब्राह्मणी को प्रदान किया और जैसे ब्राह्मणी को दिया, ब्राह्मण को पता चला आज मेरे घर श्रेष्ठ सुंदर संतान की उत्पत्ति हुई है। और कुछ ही समय व्यतीत हुआ कि जिस फल को गाय को खिलाया था, ब्राह्मणी ने संत की जो दी हुई प्रसादी थी, गाय ने जिस फल को खाया, उस गाय ने भी श्रेष्ठ सुंदर संतान को जन्म दिया। लोगों ने कहा, देखो अभी तो पंडित जी के घर में एक भी संतान नहीं और अब गाय भी सुंदर बालक को जन्म देने लगी। संपूर्ण शरीर मनुष्य का, कान गाय के समान, इसलिए उस बालक का नाम गौकर्ण पड़ा। और जो पड़ोस की दी हुई बहन का बेटा था, दोनों में जरा अंतर देखना, दोनों की बात कितनी अलग है। पड़ोस की बहन ने, जिसने ला करके ब्राह्मणी को बेटा दिया था, और जिस गाय ने बालक को जन्म दिया, दोनों में अंतर देखिए। गोकर्णो पंडितो ज्ञानी धुंधकारी माखल। गोकर्ण सुंदर पंडित हुए, ज्ञानी, और पड़ोस की बहन का दिया हुआ बेटा वो धुंधकारी उसका नाम, और गाय के बेटे का नाम गौकर्ण, गाय के समान कान होने वाले उस बालक का नाम गौकर्ण पड़ा, और दूसरे का नाम धुंधकारी। गोकर्णो पंडितो ज्ञानी, सुंदर पंडित ज्ञानी श्रेष्ठ, और उस पड़ोस की बहन का दिया हुआ बेटा धुंधकारी, महान मूर्ख, नालायक, अत्याचारी, दुराचारी। अब ये बात गौकर्ण, जिनको एक संतान की आवश्यकता थी, उस ऋषि ने कहा था, अरे महाराज ब्राह्मण देव, मान लो संतान नहीं हुआ, 2-5 वर्ष रहोगे, संतान हो करके मर गया 4-6-10 वर्ष रहोगे, लेकिन अगर संतान हो करके नालायक निकल गया तो जब तक जीवन रहेगा तब तक तुम्हारा जीवन रोते ही गुजर जाएगा। ये बात ऐसा संत ने कहा था, लेकिन आज उस बात को याद आया, किसको? गौकर्ण को। और गोकर्ण बड़े दुखी मन से बैठे थे। धुंधकारी ने क्या किया? ताश का पत्ता फेंकता, गोली खेलता, वेश्याओं को घर में ला करके रखने लगा, अनेक अनेक प्रकार का अन्याय कर्म करने लगा। ये बात गौकर्ण के पिता को पता चला, आत्मदेव को। आत्मदेव बड़े अंतर दुखी मन से बैठे सोचते हुए, तब तक गौकर्ण का आना हो गया। गौकर्ण ने पूछा, पिताजी आज आप बड़े दुखी हैं, क्या कारण है? आपके दुख का क्या विशेष प्रयोजन है?
आत्मदेव ने गोकर्ण से सहज रूप में कहा, बेटा इस तेरे छोटे भाई धुंधकारी ने मेरे मंदिर जैसे घर को इसने नरक का अड्डा बना दिया। देहे स्थिमांस रुधिरे विमतिं त्वजत्यं जाया सुतादिषु सदा ममतां विमुञ्च पश्चानिशं जगदिदं क्षणभङ्गुनिष्ठ वैराग्यरागरसिको भव भक्तिनिष्ठ। पिताश्री, ये जो आपका बेटा है ना, ये आपका बेटा नहीं है। अगर आपका ये अपना बेटा होता या आपकी अपनी ये शरीर होती तो ये बाल काले से सफेद न हो जाते। अगर आपकी अपनी ये शरीर होती तो इन आंखों में चश्मा न लगता। अगर आपकी अपनी ये शरीर होती तो ये दांत गिरते न। पिताश्री, जब आपकी अपनी ये शरीर नहीं है तो ये आपका अपना बेटा भी नहीं हो सकता। और आपका अपना है तो क्या? धर्मं भजस्व सततं त्यज लोक धर्मात् सेवस्व साधु पुरुषं जहि काम तृष्णा अन्यास दोष गुण चिंतन सुमुक्ता सेवा कथार सर्वहो नितरा विभक्तम। पिताश्री, आपका अपना है तो क्या है? धर्मं भजस्व सततं त्यज लोक धर्मात्। आपके अपने जीवन की सच्ची एक कमाई है तो क्या? धर्म का आश्रय। आप अपने जीवन में जितना श्रेष्ठ सत्कर्म कर लोगे, धर्म कर लोगे, वही आपकी अपनी एक श्रेष्ठता की कमाई है, वही आपका अपना धन है, वही आपकी अपनी एक विशेष वस्तु है। किसी ने कहा, महाराज हमारे पास 10 बंगले हैं, आलीशान फ्लैट, बहुत सारी व्यवस्थाएं बताया, लेकिन उसकी अंतर मन की कमाई, तुम्हारी पर्सनल अपने जीवन की कितनी कमाई है? आपने अपने जीवन में और क्या अर्जित किया? आपकी अपनी अर्जित कमाई में ये कोठी बंगला